सोचा नहीं था नदी में हम सभी मस्त पिकनिक मनाने आएंगे, पर यहाँ पर तो मैं क्या देखता हूँ, यहाँ पर तो पूरा ग्वालियर शहरी पिकनिक मनाने आ गया। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। लास्ट वाले ब्लॉग में आपने देखा होगा, हम लोग गए थे यहाँ पे जैन भगवान जी की प्रतिमा देखने के लिए, और उनको देखने का मैं सीधा निकल जाता हूँ अपनी लोकेशन के लिए। थोड़ी देर में मैं पहुंच भी जाता हूँ। जाकर मैं क्या देखता हूँ, यहाँ पर तो ढेर सारी बाइक रखी थी। फिर क्या था, अपनी बाइक में भी अच्छे से लॉक डालने के बाद बड़े खतरनाक लोग हैं। सभी पहुंच जाते हैं यहाँ पर नदी पे। नदी पे पहुंचने के बाद मैं क्या देखता हूँ, नदी की धारा तो बहुत तेज थी, इसमें तो हम ढंग से खड़े भी नहीं हो पा रहे थे। फिर क्या था, जैसे तैसे करने के बाद हम आ जाते हैं इस पथरीले इलाके पे, क्योंकि हमको करनी थी यहाँ पर समोसा पार्टी। इसलिए मैं ढूंढने लगता हूँ कोई अच्छा सा पत्थर। फिर क्या था, थोड़ी देर में हम ढूंढ लेते हैं यहाँ पर अच्छा सा पत्थर, और हम करने लगते हैं अपनी समोसे की पार्टी स्टार्ट। फिर क्या था, यहाँ पर समोसे निकालने के बाद हाँ जी, तो हम खाने लगते हैं समोसे। अब अभी से भाई ये मुर्गे की तरी थोड़ी है जो तुम ऐसे पी रहे हो। अपनी समोसा पार्टी खत्म करने के बाद मैं सोच ही रहा था इस गहरी नदी में नहाने जाऊं कि नहीं जाऊं। तभी मैं क्या देखता हूँ, ये साले तो यहाँ पे नहाने भी पहुंच गए। पार्टी बदल लिया साला। क्या था, हम भी करने लगते हैं फुल एंजॉय। तुम भी ले लो मजा, शामे मलंग